close till I get up. Time is barely. हेलो गाइस, कैसे हैं आप? आपका स्वागत है आपके अपने चैनल टेक्नो 10 में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं अनबॉक्सिंग करूंगा Realme 3 की। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें। तो चलिए अब मोबाइल का बॉक्स निकालते हैं। ये निकल गया बॉक्स, उसे साइड में रख देते हैं। ये इसका बिल 8999 का, ये मुझे आज ही डिलीवर हुआ है। फर्स्ट सेल में मंगाया था, अभी इसकी एक ही सेल हुई है। चलिए अब इसकी सील खोलते हैं। तो चलिए, ये रहा इसका बॉक्स। Realme 3, ये 3GB 32GB वाला वो है वेरिएंट। चलिए इसे खोलते हैं। खोल दिया, ऐसे खुलेगा। खुल गया, खुल गया जी, खुल गया। चलिए बॉक्स खोलते हैं अब, देखते हैं क्या निकलेगा। मोबाइल ही निकलेगा। निकल जाए, बहुत टाइट पैकिंग है। निकला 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 निकल गया। ये इसमें ऊपर एक पैकेट है, इसमें मोबाइल का केस है। अच्छा सा मजबूत सा मोटा सा केस है इसे। ये मोबाइल है, मोबाइल साइड में रखते हैं। अब देखते हैं क्या क्या है। चार्जर है। अब देखिए यहाँ पर ओपन नहीं देगा, Realme लिखा हुआ है। ये इसकी डाटा केबल USB। चलिए अब मोबाइल निकालते हैं और ओपन करते हैं इसे। ये निकला मोबाइल। ये देखिए बैग कितना बढ़िया फिनिशिंग है बैग में। ये देखिए, चलो इसे ऑन करते हैं अब। ये देखिए इसकी कंटेंट है। तो मोबाइल ऑन हो गया। अब इसे सेटअप करते हैं। कवर में डाल लेते पहले। चलिए ये भी नहीं, स्किप करें पहले। स्किप नहीं, कंटिन्यू। न्यू फोन, वेलकम। इसमें कलर है 6 है। देखते क्या नया मिलता है कलर है इसमें। ओ, इस तरीके का मेन्यू बार आएगा। अभी नहीं आएगा ऊपर शायद। मोबाइल पे तो प्रीमियम लग रहा है, बहुत अच्छी क्वालिटी। डिस्प्ले में बहुत बढ़िया मोबाइल है। ये नोटिफिकेशन पैनल बिल्कुल चेंज हो गया। ये कलर OS 6 है ना, इसलिए चेंज हो गया। चलिए अभी इसे कुछ सैंपल लिया है फ़ोटो का, वो दिखाता हूँ। ये नॉर्मल मोड है, ये नाइट मोड है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में मैं आपको इसका कैमरा कंपैरिजन करूँगा Redmi Note 7 से, और Redmi Note 7 की भी अनबॉक्सिंग करूँगा बहुत जल्द। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें।